हेलो एवरीवन, वेलकम टू कुकिंग टाइम विद आकांक्षा विद मी आकांक्षा। आज मैं आपको कोल्ड फ्लू की रेमेडी बताने वाली हूँ कि अगर आपको कोल्ड लगा हुआ है, यानी अगर आपको की बहती नाक है, आपके सर में दर्द है, आपको बॉडी एक है, आपके गले में खराश है, तो जो मैं आज आपको रेमेडी बताऊंगी इससे आपको बहुत ज़्यादा रिलीफ मिलेगा। और इसको आप भी यूज़ कीजिए अगर आपके घर में किसी को कॉमन कोल्ड हो रहा है तो आप ज़रूर यूज़ कीजिए। और अगर आपको मेरा वीडियो अच्छे लगे तो प्लीज़ मेरे वीडियो के नीचे लाइक कीजिए और इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। तो आइए हम चेक करेंगे कि हमें ये रेमेडी बनाने के लिए क्या क्या इंग्रेडिएंट्स की ज़रूरत पड़ती है। तो ये देखिए, ये बहुत इजी है बनाना। सबसे पहले मैंने लिया 1 कप चीनी, आधा कप पानी, शहद मैंने लिया है, नींबू 1, मैंने लिया है ड्राई जिंजर पाउडर यानी सौंठ, और मैंने 7-8 क्लोव्स यानी लौंग को पीस लिया है इस तरीके से। तो सबसे पहले हम गैस का फ्लेम ऑन करके पैन चढ़ा लेंगे। इस पे ये 1 कप चीनी डाल लें और हाफ कप यानी आधा कप पानी, और इसको हल्के हल्के स्टर करते रहिए तेज़ आंच पे और हिलाते रहिए। ये देखिए, अब चीनी हल्के हल्के घुल रही है। अच्छे से स्टर करते रहिए। ये देखिए, अब चीनी घुल गई है। अब मैं डालूंगी इसमें पिसा हुआ लौंग, और ये डाला है मैंने सौंठ यानी ड्राई जिंजर पाउडर। इसको अच्छे से मिक्स कर लीजिए। देखिए बॉईल हो रहा है। थोड़ा गैस का फ्लेम थोड़ा सा मीडियम कीजिए और इसको 10 मिनट तक ऐसे ही बॉईल होने दीजिए। अब इस पे आप 1 चम्मच शहद डाल दीजिए और इसे अच्छे से स्टर कीजिए। ये देखिए, अब हम इस पे 1 चम्मच नींबू का रस डालेंगे। ये देखिए, 1 चम्मच नींबू का रस। फिर इसको अच्छे से मिला लीजिए और इसको 15 से 20 मिनट तक हल्की आंच में अच्छे से बॉईल होने दीजिए। ये देखिए, अभी अच्छे से बॉईल हो चुका है। इसको 20-20 में स्टर करते रहिएगा, हिलाते रहिएगा। 20-20 में इसको हिलाते रहिए। ये देखिए, ये मिक्सचर रेडी हो चुका है। ना ज़्यादा थिक है और नहीं बहुत ज़्यादा पतला है। इस टाइप की कंसिस्टेंसी होनी चाहिए आपकी मिक्सचर की। देखिए, अब गैस का फ्लेम बंद कर दीजिए और इसे कुछ मिनट्स के लिए ऐसे ही छोड़ दीजिए। ये देखिए, ये रेडी हो चुका है। अब मैंने एक ये प्लेट ले ली है। इसके ऊपर मैंने ये बेकिंग पेपर लगा दिया है। आप चाहें तो बेकिंग ट्रे का भी यूज़ कर सकते हैं। और इस पर हल्के हल्के स्पून की सहायता से छोटी छोटी गोलियां बनाना शुरू कीजिए। आप चाहें तो पाइपिंग बैग का भी यूज़ कर सकते हैं, पर उसके लिए थोड़ा केयरफुल रहिएगा क्योंकि बहुत हॉट होता है ये मिक्सचर। इस तरीके से गोले बनाना स्टार्ट कीजिए। मेरी थोड़ी नीट नहीं बन रही हैं। ये देखिए, थोड़ी साफ़ नहीं बनी है, पर हाँ गोलियां बन चुकी हैं। अब इसको 5 से 10 मिनट के लिए ऐसे सूखने के लिए रख लीजिए। जब ये सूख जाएं तो उस पर थोड़ा सा पाउडर शुगर यानी चीनी या चीनी का भूरा पिसा हुआ इसके ऊपर इस तरीके से डाल दीजिए ताकि थोड़ा निकलने में आसानी हो जाए। पूरा अच्छे से मिक्स कर लीजिए। देखिए, अच्छे से हर जगह लगा दीजिए। अब इसको हल्के हल्के निकाल के इस तरीके से गोलियां बनाना स्टार्ट कीजिए। ये देखिए, ये कुछ कैंडी फॉर्म में बन रहा है और इसको प्लेट में निकालते रहिए। इसी तरीके से सारी गोलियां रेडी कर लीजिए। ये देखिए, ये देखिए, इस तरीके से मेरी सारी जो कैंडीज़ हैं, रेमेडी कैंडीज़ रेडी हो चुकी हैं। आप इसे किसी एयरटाइट कंटेनर में संभाल के रखिए और इसको आप ऐसे ही रोज़ चूस सकती हैं, या फिर 1 कप हॉट वाटर लीजिए, उसमें 2 गोलियां डालिए
और उसे घोल के पी लीजिए। आपका बॉडी एक, सर दर्द, खांसी, खराश सब ठीक हो जाएगा। इस रेसिपी को, इस रेमेडी को ज़रूर ट्राई कीजिए और प्लीज़ मुझे बताइएगा कि आपके लिए यूज़फुल रही या नहीं, और मुझे कमेंट सेक्शन में आपके कमेंट्स का इंतज़ार रहेगा। टिल देन टेक केयर, बाय बाय गाइस।